Hello, my lovely viewers and subscribers. Welcome to my channel Indian Fashion Trends. फ्रेंड्स, आज का वीडियो बहुत ही यूनिक वीडियो है। आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ लेटेस्ट एक्रिलिक वॉल क्लॉक के डिज़ाइंस जो बहुत ही खूबसूरत है। इस तरह के वॉल क्लॉक्स आजकल बहुत ही ट्रेंड में चल रहे हैं और ये आपके घर को बहुत ही प्यारा लुक देंगे। आजकल इस तरह के वॉल क्लॉक्स में कई सारे डिज़ाइंस और पैटर्न्स अवेलेबल हैं। ये बहुत ही इजीली इंस्टॉल किए जा सकते हैं और बहुत ही रीजनेबल रेट में आपको मार्केट में मिल जाएंगे। इस तरह के वॉल क्लॉक से आप आपके घर को बहुत ही अच्छी तरह सजा सकते हैं। अगर आप इन्हें परचेस करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पर क्लिक करके इन्हें आप परचेस कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, इस प्यारे से कलेक्शन को एंजॉय कीजिए। अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग। टेक अ वेरी गुड केयर ऑफ़ योरसेल्फ। हैव अ नाइस डे। बाय बाय।